नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, सैमसंग गैलेक्सी नोट एज है आपके पास या फिर नोट सीरीज़ का कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप ईयरफोन की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे कोई भी ईयरफोन लगा रहे हैं और वो आपका अच्छे से काम नहीं कर रहा है, एक में ज़्यादा आवाज़ आ रही है, एक में कम आ रही है, या फिर अगर एक ईयरफोन आपका ख़राब है और आप चाहते हैं दूसरे वाले में प्रॉपर साउंड आए, तो वो आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो इसके लिए आप जाएंगे सेटिंग पे जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे, एक्सेसिबिलिटी पे आप क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आपको हियरिंग पे क्लिक करना है। हियरिंग पे जाने के बाद यहाँ पे सबसे ऊपर साउंड बैलेंस का जो ऑप्शन है इस पे जाएंगे। अब यहाँ पे ना ये बीच में रहता है ताकि दोनों तरफ बराबर साउंड जाए। तो अगर आपका राइट साइड वाला ख़राब है तो इसको आप क्या करेंगे, पहले मोनो ऑडियो को ऑन कर लेंगे। इसके बाद साउंड बैलेंस पे जाएंगे, इसके बाद इसको साउंड बैलेंस कर लेंगे। तो ये यहाँ से नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये बोल रहा है कि जब आपका ईयरफोन कनेक्टेड होगा तो ये काम करेगा। तो एक बार मैं ईयरफोन कनेक्टेड कर लेती हूँ। तो ईयरफोन मैंने कनेक्ट कर लिया है। अब इसके बाद साउंड बैलेंस पे जाएंगे तो अब देख सकते हैं ये ब्लू कलर का हो गया है। अब आप यहाँ पे इसको राइट या लेफ़्ट कर सकते हैं। अब देख सकते हैं लेफ़्ट वाला है ना, तो इसको हम इंक्रीज़ कर रहे हैं। तो अब जो भी साउंड आएगा ज़्यादातर लेफ़्ट वाले में आएगा, या फिर पूरा ही लेफ़्ट में कर लेंगे। अब राइट साइड में अगर करना है तो इसको लेफ़्ट वाले में सरका देंगे थोड़ा सा, तो ये सारा का सारा इतना साउंड राइट वाले में जाएगा। तो ये इस टाइप से आप बैलेंस कर लेंगे, लेफ़्ट या राइट सुन के देख लेंगे किस में कम या किस में ज़्यादा आ रहा है, ओके कर लेंगे। और यहाँ मोनो ऑडियो आप तब यूज़ कर सकते हैं जैसे कि आपका यहाँ पे जो साउंड है बहुत ज़्यादा स्टेरियो है, आप यूज़ करना चाहते हैं, तो यहाँ पे मोनो ऑडियो कर लेंगे। तो आपको खुद ही महसूस होगा कि इसमें साउंड कैसा आ रहा है, बहुत तेज़ साउंड आएगा। ठीक है, अगर कम आ रहा है तो आपको तेज़ सुनाई देगा। तो ये दो चीज़ें आप ऑन कर लेंगे। तो इस टाइप से आप सेटिंग कर लेंगे। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।